हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल नगरोटा बाइक स्पेयर पर। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक रहेगा एचएफ डिलक्स बाइक की फुल इंजन के बारे में। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब एंड नोटिफिकेशन बेल बटन को क्लिक कर दें। चलो आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। हम इसका टैंक उतार के जो ये गेज है, मीटर गेज को हम निकालेंगे बाहर। पहले तो जो भी इसका पेट्रोल है जो निकालेंगे हम बाहर। भाई पानी देखो इसमें, गाड़ी कहाँ स्टार्ट होगी यार, पता नहीं कहाँ डालते हैं यार पेट्रोल। भाई ध्यान से डाला करो। अब हम इसका इंजन ऑयल वाला नट खोलेंगे नीचे से, क्योंकि वो ये स्टार नंबर बोल्ट है इसका हम धीरे धीरे बोल दिए, ज़्यादा जोर नहीं लगाना है। भाई ये क्या चीज़ है यार, आज तक नहीं देखा है मैंने इंजन ऑयल। इसमें तो लगता पानी है, तो पानी किसी ने डाला हुआ शायद, चलता है यार पानी। सामने दिख रहा है पानी है, इंजन ऑयल ही पानी है। तो कोई ना, इसको भी हम चेंज कर देंगे। अब हम इसका फिल्टर चेंज करेंगे, देखेंगे अगर ठीक होगा तो साफ कर देंगे, नहीं तो नमक डाल देंगे इसमें। देखते हैं कैसे ठीक है, पर चलो चेंज कर देंगे इसका। कार्बोरेटर खोलेंगे, इसमें भी शायद पानी चले गया होगा, क्योंकि ऊपर टैंकी में भी पानी था, तो इसको भी हम चेंज कर देंगे, खोल के ठीक कर देंगे। इसका देखो, मैं सही बोल रहा था, इसमें भी पानी हो गया, सामने दिख रहा है पानी है। ये गलती कर देते हैं अब हम इसमें डालेंगे इंजन ऑयल, जो भी पेट्रोल का है। अब हम करेंगे स्टार्ट। अब हम लगाएंगे, इसकी टैंकी भी लगा दी है, साथ में सीट लगाएंगे। अब हम ये इसकी सीट है, अब इसकी फिटिंग कर देंगे पूरी हम सारी। बाइक हो गई है रेडी पूरी, इसकी सारी हमने वो कर दी है, सर्विस पूरी ओके कर दी है गाड़ी हमने। चलो देखते हैं अब आगे, चलो मिलते हैं अब अगले ब्लॉग में, क्योंकि कल बनाएंगे हम